फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। हमारे पास में ये लोडिंग वाली गाड़ी आई है। इसके अंदर प्रॉब्लम क्या आ रही थी, गाड़ी के अंदर गट की आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही थी। स्टेप बाय स्टेप जैसे एक्सीलेटर दे रहे थे, कट कट कट। तो प्रॉब्लम कहाँ निकली है, देखिए इसका पिनियन गुच्छे के जो कुछ दांते हैं वो बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं, ये देखिए। और दूसरा, इसका ड्रम प्लेट का जो एक पॉइंट होता है ये बिल्कुल टूट के अलग हो गया है। ये देखिए दूसरा वाला पॉइंट, जो इसकी खुंटी होती है जो ब्रेक को संभाल के रखती है, और ब्रेक की जो है ये देखिए एक पॉइंट से बिल्कुल ये भोगली टूट के अलग हो गई है। तो अब हमें इसके अंदर जो काम किया है वो दूसरा गुच्छा डाला है, हमने रिपेयर नहीं किया है। दूसरा गुच्छा जो होता है ऊपर वाला कड़ा भी गिर जाता है अलग से, लेकिन कस्टमर ने मना कर दिया था कि भाई मुझे ओरिजिनल ही चाहिए। तो हमने एनएमआर कंपनी का ये देखिए गुच्छा ये दूसरा डाल दिया है। उसके बाद में अब हमारी ये प्रॉब्लम ख़त्म हो गई है। यदि ई रिक्शा के पिछले डिफरेंशियल के अंदर बहुत कॉमन आवाज़ ऐसी होती है कि कंटिन्यूस जो आवाज़ होती है वो छोटी गरारियों की होती हैं, और स्टेप बाय स्टेप जैसे कट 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 इस तरीके से जो आवाज़ आएगी वो हमारे पिनियन गुच्छे के अंदर होगी। तो हमें डायरेक्टली उस पिनियन गुच्छे को ही चेंज करना है, वरना हमारे ई रिक्शा की जो और भी छोटी छोटी गरारियाँ होंगी वो टूट के बिखर जाएंगी, जिससे छोटे गियर को ज़्यादा नुकसान होगा। और छोटा गियर अगर लोड लेकर चलेगा तो वो मोटर की शाफ्ट भी काट सकता है। तो ज़्यादा इग्नोर ना करें इस चीज़ को। यदि पिनियन गुच्छे के अंदर आवाज़ आती है तो डायरेक्टली उसे चेंज कर दें। ये देखिए इसके कुछ ही दांते टूटे थे, उसके बाद ही भाई ने लाके इसको खड़ा कर दिया। ठीक है गाइज, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू गाइज।